Good morning, everyone. Once again, we are back here with one more video lecture of class 9, subject mathematics. Chapter number it is new one now. If you have gone through the previous chapters, you must be knowing that in the last video lecture, we have completed our chapter number, which one? 14, statistics. We have completed that statistics chapter, if you remember. Now today we are going to start a new chapter, second chapter from my side, okay, that is chapter number 12, Heron's formula. Dear students, this is one of the very simple chapter again, like statistics was. I am sure if you pay proper attention, you will get it in very first time. It is that much simple. Before I start any sum or anything of this chapter, let me tell you about the name of this chapter. What is the name of the chapter? Name of the chapter is Heron's formula. This word Heron is a name of some person. It is a name of a mathematician who has given some formula, and that formula is known as Heron's formula. This particular mathematician has given the formula to find out area of triangle. I think all of you know the basic formula to find area of triangle. I think you know it. The very basic formula which you learnt in smaller classes. Area equals to half into base into height. I think you know this formula. Right? So what is this formula? This formula is to find out area of triangle. And then this is what? This is also the formula to find out area of triangle. Both are same, but both are used in different perspective, right? Like this general formula which you learnt in lower classes, when you can use this formula, when you know the base, what is the centimeter, what is the length. So when you know the base and when you know the height, that suppose 4 centimeter. If you know the base, if you know the height, then you can apply this formula, half into base into weight. But suppose you don't know the height, you only know the base, then you cannot apply the formula. Suppose you are given a triangle but you don't know the base, you know 3 sides, 8, 6 and 7. You know all 3 sides, 6, 7, 8, but you don't know the base, then also you cannot apply this formula, the basic one. So in different perspective you use different formula to find out the same thing, area of triangle. So this mathematician Heron has given us the formula to find out the area of triangle when all 3 sides of a triangle are given. I repeat, this Heron's formula can be applicable when all 3 sides of a triangle are given, like this 6, 7, 8. If these are the 3 sides, then you can use this formula. Now let us see what is this formula. बात करते हैं फॉर्मूला है कौन सा, तो बोर्ड पे लिखा हुआ है सामने, फॉर्मूला बोर्ड पे लिखा हुआ है. लेट अस रीड द फॉर्मूला. एरिया ऑफ ट्राइंगल ए, इट इज नोन एज ए, इज इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ S, S minus A, S minus B, S minus C. 4 things are there. 4 चीजें हैं मल्टीप्लीकेशन में. एक S, एक S minus A, एक S minus B, एक S minus C. तो ये फॉर्मूला अप्लाई करने से पहले वी मस्ट नो कि ये 4 कौन है. What is S, what is A, what is B, what is C. So first of all, let me tell you about ABC. You look at the figure here. This small a, small b and small c are the length of sides. Like a is this, b is this, c is this. Okay, ye 6 centimeter ho to a 6 ho gaya, ye 10 ho to b 10 ho gaya, ye 8 ho to ye 8 ho gaya c. Zaruri nahi ki yahi order mein ki isi ko a, isi ko b, isi ko c, kisi ko bhi aap abc bol sakte hain. इन शॉर्ट एबीसी 3 साइड है, कोई सीक्वेंस मैटर नहीं करती यहां.
ओके सो तीन साइड्स हैं एबीसी, तो इन तीनों से पहचान होगी। नाउ लेट अस टॉक अबाउट ये चौथी चीज जो यहां गिवन है हर जगह पे, दैट इज एस। चौथी चीज है एस, एस इज सेमी पेरीमीटर। व्हाट इज एस? एस इज सेमी पेरीमीटर। नाउ लेट अस टॉक अबाउट दिस वर्ड सेमी पेरीमीटर। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द वर्ड सेमी? वी यूज द वर्ड सेमी फाइनल, दैट मीन्स हाफ फाइनल। सो सेमी मीन्स हाफ। What is the meaning of the word perimeter? I think you have learned or heard this word in lower classes, perimeter. Perimeter means addition of all three sides. जो तीन sides होती हैं triangle की, उन तीनों को plus करें, तो जो answer मिलेगा, that is your perimeter. तो उन तीनों को plus करें, और फिर उसका half करें, तो वो जो half का answer आया, that is S. इसीलिए देखिए यहां फॉर्मूला क्या लिखा है, एस इज इक्वल टू ए प्लस बी प्लस सी, क्योंकि एबीसी ही तो है तीन साइड, सो ए प्लस बी प्लस सी बाय टू, सो इट इज हाफ पेरिमीटर। ओके तो ये हुई हेरोन्स फॉर्मूला की बात, क्योंकि चैप्टर का नाम ही है हेरोन्स फॉर्मूला, सो पहले दिन पे यू मस्ट नो व्हाट इज द हेरोन्स फॉर्मूला, राइट? So when you are looking at this video, you should pause the video here and you should note down this title of the chapter and this formula, everything, this one also and this simple triangle also. You should pause your camera here and you should write down all these things and then you should move ahead. Okay? तो ये था एक formula इस chapter का। अब मैंने इसको top पे इसीलिए रखा है ताकि फिर बार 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 हर सम में मैं लिखूंगा नहीं, दैट इज व्हाई आई हैव रिटन इट इन टॉप, ताकि आपको हर सम में फोकस में रहे ये फॉर्मूला। ओके सो इस चैप्टर में पहले एक्सरसाइज में तो हाल फिलहाल इतना ही एक्सप्लेनेशन है, सेकेंड एक्सरसाइज जब करेंगे तब थोड़ा सा और कुछ समझना होगा, बट अदर देन दिस देयर इज नथिंग मोर टू अंडरस्टैंड और रिमेंबर। देयर इज ओनली वन फॉर्मूला इन दिस फुल चैप्टर। सेकेंड एक्सरसाइज में भी जो भी कंसेप्ट है वो इसी फॉर्मूला से आगे बढ़ेगा, सो देयर इज नथिंग न्यू इन द सेकेंड एक्सरसाइज, इट विल बी ओनली दिस फॉर्मूला। सो इन द फुल चैप्टर देयर इज ओनली वन फॉर्मूला एंड दैट इज हेरोन्स फॉर्मूला। ओके सो आई होप यू गॉट इट दिस वन। नाउ लेट्स स्टार्ट दिस वन, लेट्स गो फॉर द एक्सरसाइज। सो आई एम स्टार्टिंग एक्सरसाइज 12.1, exercise 12.1, okay? I am keeping this formula here. मैं इस formula को यहीं पे रख देता हूँ, so that हर समय में आपके दिमाग में आपके आंखों के सामने ये आता है, okay? So let's start exercise 12.1. Let us start this exercise with the simple most sum. वैसे इस exercise में if you look at the exercise, there are 6 questions in this exercise. But we'll start with the most simplest one so that you understand properly. Okay? So I'm starting this exercise with question number 3. I'm starting this exercise with question number 3. So you should read the question number 3 in your textbook or PDF, whatever you have. I'm reading now. What is question number 3? मैं पढ़ के बताता हूँ. Question number 3 says, there is a slide in a park. एक गार्डन है उसमें एक स्लाइड है, छोटे बच्चे खेलते हैं ना स्लाइड। देयर इज अ स्लाइड इन अ पार्क, वन ऑफ इट्स साइड वॉल्स हैज बीन पेंटेड विथ सम कलर विथ अ मैसेज कीप द पार्क ग्रीन एंड क्लीन। सो वो जो स्लाइड है वो जिस दीवार पे है उसकी तीन साइड्स में से एक साइड पे ये मैसेज लिखा हुआ है किसी कलर से, कीप द पार्क नीट एंड क्लीन। But we are not looking for this message. Let's read the question further. If the sides of wall are 15 meter, 11 meter and 6 meter, जिस दीवार पे वो स्लाइड लगी हुई है उसकी sides 15, 11 and 6 meter, then find the area painted in the color. So दीवार में
कितना एरिया है जो पेंट करना पड़ेगा, दैट इज वॉट वी वॉन्ट टू फाइंड. सो वी नीड टू फाइंड आउट ओनली एरिया एंड थ्री साइड्स आर गिवन, 15 मीटर, 11 मीटर एंड 6 मीटर. तो याद रखिए कि जो हेरोल्ड स्पॉन का लिखा है उससे क्या मिलता है, एरिया ही मिलता है. किस चीज का? ट्राइंगल का. तो हमको यहां वही ढूंढना है, ट्राइंगल शेप की वॉल है उसका एरिया ही ढूंढना है. सो ये फॉर्मूला हम अप्लाई कर पाएंगे. ये फॉर्मूला अप्लाई करने के लिए कितनी चीजें वी वॉन्ट? 4, एस ए बी एंड सी. बट वैसे देखने जाए तो 3, नॉट 4, ए बी एंड सी. बिकॉज ये तीन हो तो एस तो इसी से ही मिलता है. सो वी वॉन्ट 3 साइड्स जो कि यहां गिवन है. सो वेरी सिंपल क्वेश्चन. सो आई एम स्टार्टिंग दिस के हियर, हियर ए इक्वल्स टू 15 मीटर, बी इक्वल्स टू 11 मीटर एंड सी इक्वल्स टू 6 मीटर. आई टोल्ड यू अर्लियर किसी को भी ए बी सी दे सकते हैं. ए को मैंने 15 मीटर लिखाया, बी को 15 मीटर लिखे, फाइनल आंसर विल रिमेन सेम. ओके, सो ए बी एंड सी आर गिवन. अब फॉर्मूला अप्लाई करने से पहले ये ढूंढना पड़ेगा एस. सो नाउ आई एम फाइंडिंग आउट एस. सो आई एम राइटिंग नाउ एस इक्वल्स टू, तो एस का फॉर्मूला हो रहा ढूंढने का, इट इज ए प्लस बी प्लस सी बाय 2. सो एस इज इक्वल्स टू 15 प्लस 11 प्लस 6 बाय 2. सो एस इज इक्वल टू, इफ यू एड ऑल थ्री नंबर्स यू विल गेट 32. 15 प्लस 11 26, 26 प्लस 6 32. सो 32 बाय 2 एंड 32 बाय 2 इट इज 16. तो एस का आंसर क्या आ गया? 16. ओके, तो ये मिल गया एस. एबीसी पहले से गिवन है. अब हम लगाएंगे एरिया का फॉर्मूला. सो आई एम राइटिंग हियर नाउ एरिया ऑफ वॉल इक्वल्स टू ट्राइंगल शेप की जो वॉल है उसका एरिया इक्वल्स टू, पहले लिखना चाहिए फॉर्मूला. सो अंडर रूट एस, एस माइनस ए, एस माइनस बी, एस माइनस सी. Because this is the first sum, so I am writing. Every time I will not write. You must remember this formula. Okay? So remember this properly. But you need to write in each and every sum. Don't go further without writing the formula. Okay? Let's put the values. So under root S. What is the answer of S? It is 16. So 16. Then into the bracket. S minus A. So 16 minus A is 15. Then it is 16 minus 11. Then it is 16 minus 6. So sirf sari values put kar di. Let's go forward. Equals to 16. Bracket mein ye aayega, 16 minus 15 is 1. Then next is, this is 5. And this is 10. चार नंबर आए यहां अंडर रूट के अंदर. अब यहां एक बात याद रखिएगा, नॉर्मली आप स्टूडेंट्स क्या करते हैं, क्योंकि ये चारों मल्टीप्लिकेशन में है तो इन चारों को मल्टीप्लाई कर देते हैं. जैसे 16 5 जार 80, 80 10 जार 800. तो चलो यहां तो फिर भी अच्छा आंसर आया 800. बट आंसर अगर बहुत बड़ा आता है इन थाउजेंड्स, तो फिर उस बड़े नंबर का स्क्वायर रूट ओरली तो याद होगा नहीं, तो आपको छोटे बच्चों वाली वो प्रोसेस करनी पड़ेगी, प्राइम फैक्टराइजेशन वाली, ताकि स्क्वायर रूट मिल पाए. तो ऐसा क्यों करना? अगर हमको छोटा नंबर ही बनाना है, स्क्वायर रूट ही ढूंढना है, देन व्हाई टू मल्टीप्लाई एंड मेक इट बिग. तो जब यहां पहुंच जाए तो मल्टीप्लाई ना करें, नंबर को और बड़ा ना बनाए, तोड़े और नंबर को छोटा करें. जैसे 16 को कोई लिखना चाहे, 16 को तो कैसे लिखा जा सकता है? 2 मल्टीप्लाई बाय 8 या 4 मल्टीप्लाई बाय 4, बहुत सारे ऑप्शन होते हैं ना. हो सके उतने स्मॉल पार्ट्स में करते जाइए, हो सके उतने. सो 2 2 जा 4, 2 जा 8, 2 जा 16, 2 2 जा 4, 2 जा 8, 2 जा 16. हो सके उतना छोटा करें. अगर आप 4 4 जा भी करते हैं तो भी कोई बात नहीं, बाद में भी 4 को तो 2 इंटू 2 लिख सकते हैं, दूसरे 4 को भी 2 इंटू 2 लिख सकते हैं. तो एक स्टेप ज्यादा होगा, आ तो यही जाएगा वापस से. So, कोई 2 into 8 लिखे तो भी ठीक है,
कोई 4 into 4, कोई ऐसे आंसर विल बी सेम एवरी टाइम. स्टेप्स माइट इंक्रीज 1 or 2. ओके लेट्स गो फॉरवर्ड. इस 1 की तो कहीं कोई जरूरत है नहीं लिखने की. नेक्स्ट है 5. 5 के तो पार्ट्स हो नहीं सकते, तो 5 विल रिमेन 5. 10 के हो सकते हैं पार्ट्स, इट इज 2 into 5. सो व्हाट वी डिड, वी हैव फैक्टराइज द नंबर, हम नंबर को और छोटा कर दिया. अब ये करना है कि अंदर नंबर की जोड़ी बनानी है पैर, और जिनकी जोड़ी बनती जाए उनको बाहर निकाल देना है. जैसे कि ये 2 की एक जोड़ी बनी है ना, तो 2 बाहर आ जाए, दो बार नहीं एक ही बार, क्योंकि 2 की एक जोड़ी बनी मतलब 2 2s are 4, और 4 का स्क्वायर रूट निकालो तो सिर्फ 2 होता है, तो बाहर ये दोनों नहीं आएंगे. जिनकी जोड़ी बने उनमें से वो एक बाहर आएगा, फिर अंदर भी कुछ बचेगा नहीं. ओके लेट्स गो फॉर दिस, लुक एट दिस, एक और जोड़ी है सो एक और 2 बाहर आएगा. फिर यहां पे 5 into 5, ये एक और जोड़ी है सो 5 विल ऑल्सो कम आउट. 5 एक रह गया अंदर, कौन 2, और जोड़ी बनाने के लिए कोई बचा नहीं. तो अगर जोड़ी बनाने के लिए नहीं बचा तो 2 बाहर नहीं आ सकता, तो 2 विल रिमेन 2. तो अंडर रूट की साइन अभी कर देनी है और उस 2 को रहने देना. अगर 2 के साथ एक और मान लो 3 भी होता तो 2 3s are 6 रहता अंदर. तो जो बाहर नहीं आ सकते कीप देम इनसाइड, और जिनकी जोड़ी है बाहर आ सकते हैं उनको बाहर निकाल लें. बस अब आखिरी स्टेप, बाहर वालों का मल्टीप्लीकेशन कर लें. 2 2s are 4 4 5s are 20, सो बाहर रहेगा 20 और अंदर रहेगा √2 meter square, क्योंकि जो एरिया होता है उसका यूनिट मेजरमेंट का, यहां तो मीटर स्क्वायर और सेंटीमीटर स्क्वायर और किलोमीटर स्क्वायर, बट हियर एवरीथिंग इज इन मीटर, सो आवर आंसर इज इन मीटर स्क्वायर. सो नॉट नेसेसरी दैट आंसर विल बी गुड नंबर 200 300 250, आंसर कैन बी लाइक दिस ऑल्सो. अब इससे आगे कुछ नहीं, दिस इज द फाइनल आंसर. ओके सो आई होप यू अंडरस्टैंड दैट व्हेन यू कम हियर एट दिस स्टेज डोंट मल्टीप्लाई द नंबर्स, ब्रेक द नंबर्स एज मच एज पॉसिबल. देन जिनकी भी जोड़ी बने उनको बाहर निकालते आइए, जो बच जाए उनको रहने दीजिए. दैट इज योर फाइनल आंसर. सो क्वेश्चन नंबर 3 इज डन. ओके सो इट इज वेरी सिंपल एज दिस वन. आई होप यू हैव नोटेड डाउन एंड यू हैव अंडरस्टूड ऑल्सो दिस वन. फाइन अब आगे बढ़ते हैं इसी एक्सरसाइज के साथ. ये था क्वेश्चन नंबर 3. जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे प्रोसेस विल बी अ बिट कॉम्प्लिकेटेड, थोड़ा सम में और अलग अलग फ्लेवर्स आएंगे, हर सम ऐसा सीधा नहीं होगा. ओके सो लेट्स कंटिन्यू. द नेक्स्ट सम दैट वी आर गोइंग टू टेक नाउ इट इज क्वेश्चन नंबर 6. We are going with the difficulty level from easy to small. Sorry, from easy to difficult. So now we are taking question number 6. Somewhat like question number 3, but a bit different. I am reading the question, what the question says. Question says, an isosceles triangle. What is the meaning of isosceles triangle? Aisa triangle jiski do sides same length. तीन में से दो साइड सेम लेंथ की हो, ऐसे ट्राइंगल को क्या कहेंगे? आइसोसेलस ट्राइंगल. सो व्हाट द क्वेश्चन सेज, एन आइसोसेलस ट्राइंगल हैज अ पेरिमीटर 30 सेंटीमीटर. सो आई एम राइटिंग द डेटा हियर. ओके डेटा इन शॉर्ट, सो इट इज आइसोसेलस ट्राइंगल. एक तो ये गिवन है, और क्या गिवन है? पेरिमीटर इज 30 सेंटीमीटर. पेरीमीटर इज 30 सेंटीमीटर एंड ईच ऑफ इक्वल साइड्स इज 12 सेंटीमीटर. जो दो साइड्स इक्वल होती हैं, सो ईच ऑफ इक्वल साइड इज 12 सेंटीमीटर. देन व्हाट इज द क्वेश्चन? फाइंड द एरिया. फाइंड द एरिया, दिस इज द क्वेश्चन. ये है क्वेश्चन का डेटा. पिछली बार क्या था क्वेश्चन में? ऑल थ्री साइड्स वर गिवन डायरेक्टली, 15 11 एंड 6. सो सम वाज वेरी सिंपल.
तीनों साइड दी थी उनको हमने एबीसी नाम दे दिया था फिर एस ढूंढ लिया था. हियर देयर इज अ बिट डिफरेंस. व्हाट इज द डिफरेंस? डिफरेंस इज हियर ऑल थ्री साइड्स आर नॉट गिवन, टू साइड्स आर गिवन. व्हिच आर दे? 12 and 12. सो इफ टू साइड्स आर गिवन देन वी वॉन्ट द थर्ड साइड. चतुर्थी साइड नहीं मिलती, वी कैन नॉट गो फॉरवर्ड. सो वेयर टू फाइंड द थर्ड साइड? आई विल टेल यू. See this. So I am writing the solution. Solution start कर रहे हैं. Okay, let's start the solution. सबसे पहले, as I said, each of equal side, दो equal sides हैं. और वो दोनों कितनी कितनी हैं? 12. तो इन्हीं को A और B तो नाम दे दीजिए. So A equals to 12 centimeter. B is also equals to 12 centimeter. तो दो side तो हो गई. कि नहीं, दो साइड तो होगी. अब अगर कुछ करके तीसरी साइड मिल जाए तो तीन साइड हो जाए तो एस भी मिल जाए और एस मिल जाए तो एरिया भी मिल जाए. तीसरी साइड कहीं से मिलनी चाहिए. अब व्हाट मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट मेक मिस्टेक इज दे डोंट रीड द डेटा प्रॉपरली. वो क्या करते हैं, दो साइड 12 है तो ए और बी तो 12 ले लिए, फिर सी को ले लेते हैं 30 क्योंकि उनको क्वेश्चन में दो ही तो डिजिट दिखाई दे रहे हैं 12 और 30. तो सी को 30 ले लेते हैं, बट सी इज नॉट 30. ओके, व्हाट इज 30? रीड द क्वेश्चन, रीड द इंग्लिश वर्ड. व्हाट इज 30? इट इज नॉट साइड, इट इज पेरीमीटर. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द वर्ड पेरीमीटर? पेरीमीटर मींस एडिशन ऑफ ऑल थ्री साइड्स. सो 30 इज द एडिशन ऑफ ऑल थ्री साइड्स. तो ये कुछ क्वेश्चन ऐसा है कि आइसोसेलस ट्राइंगल है जिसकी दो साइड्स ये भी 12 है ये भी 12 है और टोटल तीनों को मिला के होता है 30 तीनों साइड मिला के. तो ये तीसरी साइड कितनी होगी? माय आंसर इज 6. व्हाई 6? कि टोटल 30 है तीनों मिला के, उसमें से एक 12 है दूसरी भी 12 है. सो 12 + 12 = 24. यू सबट्रैक्ट द 24 फ्रॉम द टोटल, टोटल वाज 30. सो व्हाट रिमेंस नाउ? 6. सो 6 इज थर्ड साइड. I hope you understand. Like suppose we are three brothers and father has given us total 500 rupees to spend for all three brothers. My first brother spent 150 rupees out of 500. Second brother has also spent 150 rupees. Then how much is left for me? Simple, 150 + 150, 300. Total 500, subtract 300. So what remains? 200. So for me it is 200. So this is what you need to be careful of. So C is not 30. C is 30 minus 12 minus 12. Total 30 है. उसमें से पहला 12 निकाल दिया, दूसरा 12 भी निकाल दिया. So how much is C? C is 6. बस एक बार C का पता चल जाए, then I think आप आसानी से आगे बढ़ सकते हैं. तो आप पिछले सम की तरह आगे बढ़ते हैं. क्या था वो? सबसे पहले क्या ढूंढना पड़ेगा? S. So I am finding out S. So now S equals to A plus B plus C by 2. This is the formula. Put the value. Equals to. So 12 + 12 + 6 by 2. 12 + 12 + 6 is 30. 30 by 2 it is 15. So answer of S is 15. Now we have everything. We have A, we have B, we have C, we have S. So let's go for the formula of area now. So I'm writing. Now area equals to. Now area equals to. Under root. पहले ये formula लिखना चाहिए जो ऊपर लिखा है. चलिए एक बार फिर से लिख देता हूँ. S, S minus A. S minus B, S minus C, right? Now, equals to, let's put the value, under root. What is S? S is 15, so 15, fill bracket mein 15 minus A, A is 12, so 15 minus 12, then again 15 minus 12, and this side is 6.
सो 15 माइनस 6, सो सारी वैल्यूज पुट की। अब और आगे बढ़ते हैं समझ में, 15 विल रिमेन 15, पहला ब्रैकेट आएगा 3, 15 माइनस 12 इज 3, दूसरा ब्रैकेट बी आएगा 3, तीसरा ब्रैकेट आएगा 9, 15 माइनस 6 इज 9। अब क्या कहा था मैंने इस स्टेप पे, डोंट मल्टीप्लाई द नंबर्स, डोंट मेक इट बिग, मेक इट स्मॉल, सो लेट्स मेक देम स्मॉल, लाइक 15 कैन बी रिटन एज 3 मल्टीप्लाई बाय 5, करेक्ट, 3 को तो कुछ नहीं कर सकते, तो 3 विल रिमेन 3, दिस 3 विल ऑल्सो रिमेन 3, 9, 9 कैन बी रिटन एज 3 इंटू 3, सो सबको हमने फैक्टराइज कर दिया, राइट, छोटे बना दिए नंबर्स को। अब देखते हैं वही पिछले बार जैसे किया था, जो जोड़े बने वो बाहर आएंगे, नहीं बनेंगे, दे विल स्टे इनसाइड, सो लेट्स सी, जैसे कि इन दो 3s की जोड़ी बन रही है, सो एक 3 बाहर आ जाएगा, और अगेन इन दोनों 3s की भी जोड़ी बन रही है, सो ये भी बाहर आ जाएगा 3। अब कौन रहा अंदर, एक 3 और एक 5, तो दोनों में से किसी की जोड़ी नहीं बन रही, ना दूसरा 3 है ना दूसरा 5 है, सो बोथ विल रिमेन इनसाइड, सो यहां लिख दीजिए 3 मल्टीप्लाई बाय 5 जो अंदर है, दैट विल रिमेन एज इट इज, सो बाहर कितना हुआ मल्टीप्लिकेशन, 3 3 आर 9, और अंदर कितना हुआ 15, सो 9 रूट 15, दिस इज द फाइनल आंसर ऑफ एरिया, यूनिट इज सेंटीमीटर स्क्वायर बिकॉज एवरीथिंग वॉज इन सेंटीमीटर, सो एरिया इज इक्वल टू 9 रूट 15 सेंटीमीटर स्क्वायर, ओके, सो दिस वॉज क्वेश्चन नंबर 6, क्वेश्चन नंबर 3 की तरह ही था, बट वन स्टेप वॉज एडवांस, ये तीसरी साइड ढूंढनी पड़ी, गिवन नहीं थी, है ना। अब ये दो सम करने के बाद एक सम मैं आपको होमवर्क दूंगा बिल्कुल इसी तरीके का, तो आज के इस सेशन का होमवर्क जो है वो है आपका क्वेश्चन नंबर 4, मैं लिखता हूं यहां पे कहीं पे लिख देता हूं, आई एम राइटिंग हियर, एक्सरसाइज 12.1 क्वेश्चन नंबर 4, एक्सरसाइज 12.1 क्वेश्चन नंबर 4 जो बिल्कुल इसके जैसा है, दो साइड गिवन है, तीसरी जरा आपको ढूंढनी पड़ेगी, पेरीमीटर गिवन है इसीलिए, और फिर बिल्कुल ऐसे चले, सो ये है एक सम और एक और साथ में बिल्कुल इसी टाइप का, विच यू माइट बी एबल टू डू इज इलस्ट्रेशन नंबर 1, एग्जाम्पल नंबर 1 यू कॉल इट, एक्सरसाइज नहीं, एग्जाम्पल नंबर 1 जो सबसे पहले टाइप का है, बिल्कुल तीनों साइड्स गिवन है, ऑल 3 साइड्स आर गिवन, आई थिंक नहीं ये भी इसके जैसा ही है, पेरीमीटर वाला लाइक दिस वन, सो एक्जेक्टली सेम टू टाइप्स, एक ही टाइप के दो साइड्स, सेम टू सेम, जहां दो साइड्स दी हो इस तरीके से, तीसरी साइड ऐसे माइनस करके ढूंढनी हो, सो एक्जेक्टली टू सेम साम्स, एक्सरसाइज 12.1 क्वेश्चन नंबर 4 एंड एग्जांपल नंबर 1, एक्जेक्टली टू सेम साम्स, ओके, सो आई थिंक विद दिस वी वाइंड अप दिस वीडियो लेक्चर, ओके, सो लेट्स end this session. When we are going to meet next time, we will be continuing our exercise number 12.1. Okay? Total 6 sums are there. We have completed 3 of them. Do maine karwaya, ek aapko homework mein diya. So 3 are done. 3 aur baki. So when will we meet next time in the next video lecture, we'll try to complete all the 3 remaining sums. Okay? So till the time, thank you so much. Have a very good day. Please stay at home, do not go outside, do what your parents says, don't be over smart, stay home, stay safe, okay, thank you so much.